तो वेलकम टू माय अकाउंट। आज जानी कम्युनिकेशन ऑल मोबाइल रिपेयरिंग। तो सुबह से गाइस मैं आज बैठा हुआ था खाली 12-1 बजे तक खाली बैठा। उसके बाद मेरे पास 3-4 जेक के फ़ोन आए, जिसमें से एक ही था M11। तो मैंने आज इसकी वीडियो बना के डाली है। तो गाइस जिसको भी मेरी वीडियो अच्छी लगी हो मुझे लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपको जैसी वीडियो चाहिए हमको बताएं, हम उस वैसी वीडियो आपके लिए बनाएंगे। तो गाइस जो भी अभी नया है चैनल पे सब्सक्राइब करें। तो देखिए हमने M11 का जैक पूरा चेंज कर दिया।